धीरे धीरे। ओ नो, ऑटो तो आ रही है। ये क्या ऑटो? ओ नो, ऑटो भी आके यहाँ पे पुल में पलट गई। ओ नो, अब ये सारी कारें को क्या होगा बच्चों? चलो देखते हैं आगे। 1 2 3। देखो बच्चों, गुड मॉर्निंग बच्चों। आज नदी में इतनी सारी गाड़ियां बच्चों, तो देखते हैं इस गाड़ी को झरने से उतारेंगे बच्चों। तो उतर के किधर जाएगी बच्चों? तो चलो देखते हैं बच्चों, झरने से उतरती है गाड़ी। तो चलो बच्चों, सबसे पहले पानी वाले जहाज को उतारते हैं। तो बोट उतर जाओ बोट। ओ नो, बोट उतर के फंस गई है नीचे। अब क्या? अब दूसरी गाड़ी को उतारेंगे। तो दूसरी गाड़ी कौन सी? कार आएगी। तो कार को लाया जाए। चलो। ओ नो, कार तो पलट गई। अब देखते हैं कार सीधी हो पाती है कि नहीं झरने की मदद से उतरते हुए बच्चों। तो पीली कार, पानी में उतर जाओ, झरने में नहा लो आप। उतरो जल्दी से। नहीं उतर रही बच्चों। हाँ, हम इसको ठेलेंगे धीरे धीरे। ओ नो, ये क्या है? तो उतर गई, बहने लगी, डूबने लगी बच्चों नदी में। ओ नो, पत्थर से टकरा के रुक चुकी है बच्चों। अब गाड़ी है दूसरी, बस गाड़ी जिसमें शेर है वो भी आना चाह रहा है, तो उसे भी लाते हैं। ओ नो, आ रही है बच्चों। ओ नो, बस तो फंस गई झरने में। ये क्या? धीरे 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 बच्चों ऊपर की ओर आ रही है। उतरो शेर, आ जाओ शेर, नीचे आ जाओ प्लीज। चलो हेल्प करते हैं। तो हेल्प करते हैं बस को बच्चों। तो हेल्प करो बच्चों। 1 2 3। देखो बच्चों, शेर वाली गाड़ी उठने की कोशिश कर रही है, फंस चुकी है। बैक गियर लगाने के बाद क्या होता है देखते हैं। तो बैक गियर लगाया जाए बच्चों। 1 2 3। ओ नो, ये क्या? एक पौधे भी पलट चुका है। ओ नो, चलो इस गाड़ी को ही छोड़ते हैं। अब दूसरी गाड़ी को लाते हैं। दूसरी गाड़ी कौन सी आएगी बच्चों? ये क्या? बाइक। ओ नो, बाइक, आजा बाइक। बाइक तो उधर ही डूब गया बच्चों। ये क्या? बाइक। ओ नो, बस में आके चढ़ गई बाइक। चलो ऑटो, आ जाओ ऑटो आप। धीरे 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 धीरे। ओ नो, ऑटो तो आ रही है। ये क्या? ऑटो। ओ नो, ऑटो भी आके यहाँ पे पुल में पलट गई। ओ नो, अब ये सारी कारें को क्या होगा बच्चों? चलो देखते हैं आगे। 1 2 3। ये क्या? जेसीबी आके खुदाई करेगा, कार को बचाएगा, सभी गाड़ियों को ओ क्या? जेसीबी खूब लग चुकी है बच्चों। चलो जेसीबी आ रही है नदी की ओर धीरे धीरे। ओ नो, जेसीबी खड़ी है। जेसीबी खड़ी है बच्चों, देख सकते हो आप। जेसीबी बचा लो, जेसीबी आपके सभी को। चलो हेल्प करते हैं जेसीबी की मदद से। ये क्या? डक भी आ गया। ओ नो, जेसीबी सही है। जेसीबी अच्छी कार है बच्चों, देख सकते हो आप, खुदाई में काम आने वाली कार। ओ नो, जेसीबी बच्चों पानी में। जेसीबी किधर हो आप? जल्दी से बचाओ सभी को। ओ नो बच्चों, बोट गाड़ी क्या तैरने लगी है बच्चों, देख सकते हो बच्चों आप। ओ नो, टेम्पो भी उधर फंसी है। जेसीबी आगे की ओर बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं बच्चों। ओ नो, ये क्या? जेसीबी नहीं आ रही बच्चों। ओ यस, चलो जेसीबी, कम ऑन जेसीबी बच्चों। जेसीबी उठ चुकी है। ओ नो, जेसीबी साइड हो गई। क्या बात है, बहुत ही खूबसूरत बच्चों। तो हमने क्या सीखा? जेसीबी पानी में नहीं चल सकती अगर ज्यादा पानी हो तो।